क्या आपको पता है, इंडोनेशिया में स्थित कावा इजेन नाम की ज्वालामुखी दुनिया की इकलौती ऐसी ज्वालामुखी है जिसके लावा का रंग नीला है। रात के समय इस ज्वालामुखी के ऊपर नीले रंग का एक अद्भुत प्रकाश चमकता रहता है, जो देखने में काफी मजेदार लगता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसका कारण इसके भीतर मौजूद सल्फ्रिक गैस है, जो हर समय लावा के साथ जलता रहता है। अगर ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।